दोस्तों एक बहुत ही रोचक जानकारी आपको मैं देना चाहूँगा। यहाँ पे मेरे पास 2 असेंबली मशीन है, आप देख सकते हैं। और इसमें एक दिक्कत सबसे ज़्यादा लोगों को आती है, मशीन बहुत जल्दी ख़राब कर देते हैं लोग। और ख़राब होने का वजह क्या होता है, ये मतलब जो तरीका मैं बता रहा हूँ दोनों में ही काम आएगा और दोनों में ही सेम प्रॉब्लम आती है। एक्चुअली होता क्या है कि यहाँ पे जब भी हम असेंबली मशीन के जैसे यूज करते हैं, तो यूज जब करते हैं तो यहाँ पे मशीन हीट होता है। हीट होने के बाद यहाँ पे रख देते हैं तो ये टेम्परेचर फिर अपने आप डाउन होने लगता है। लेकिन कई लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट यहीं से बंद कर देते हैं काम होने के बाद। तो ऐसे में होता ये है कि ये इसका जो कॉइल होता है पूरा गर्म रहता है और गर्म होने के बाद तुरंत बंद कर देते हैं। तो ठंडा तो होता है लेकिन गर्म होने के बाद से इसको ठंडा होने में समय ज़्यादा लग जाता है, जिसकी वजह से ये कॉइल बहुत जल्दी ख़राब होता है। और वहीं पे अगर हम इसको चालू रहने देंगे तो होगा ये कि इसका टेम्परेचर